अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है जी टोयोटा एक्वा 2013 मॉडल। गाड़ी चलते चलते हुए जैसी इंजन में जाती है करती है गड़ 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 ऐसे करती है, जैसे गाड़ी का इंजन टूटने वाला हो जाए। इस तरह की आती है आवाज़। मुझे अभी कॉल आई है गाड़ी वालों की कि ऐसे करिए। मैंने कहा उनको, और इंजन साइन भी उसका ऑन हो गया है। इंजन साइन भी उसका ऑन हो गया है। तो मैंने उनको कहा कि हल्के पाँव पे आप वर्कशॉप ले आएँ, चेक करते हैं स्कैन करके उसमें क्या मसला है। तो गाड़ी को करते हैं स्कैन और चेक करते हैं गाड़ी में क्या मसला है। तो वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर वीडियो मिलती रहे। देखें वीडियो। ये है जी टोयोटा एक्वा 2013 मॉडल है। इंजन साइन भी आप देख रहे हैं, मैंने बताया आपको। और ये एयर बैग की लाइट भी आ रही है। और हम करेंगे इसके इंजन साइन पे काम, क्योंकि गाड़ी जब आती है वी मोड पे तो स्मूथ होती है, जैसी इंजन पे आती है तो मिस फायरिंग करती है। तो सबसे पहले चेक करते हैं, इसको कंप्यूटर स्कैनिंग करते हैं और चेक करते हैं कि ये जो इंजन साइन आ रहा है ये क्यों आ रहा है। तो ये कोड दे रहा है P0301। ये जो कोड है ये मिस फायरिंग का है, सिलेंडर 1 मिस फायरिंग का जो कोड है। चेक करते हैं ये मिस फायरिंग क्यों हो रही है। सबसे पहले हम कर लेते हैं फॉल्ट को क्लियर। क्लियर हो गया, नो ट्रबल कोड हो गया और इंजन साइन इसका ऑफ हो गया। अगर तो कोई वायर टूटी होती या कि मसला होता तो इंजन साइन ना जाता और कोड वहीं का वहीं होता। आज चेक करते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। सबसे पहले चेक करते हैं फॉल्ट क्या है। ये है जी 1.5 इंजन। तो हम सबसे पहले चेक करेंगे वन सिलेंडर मिस फायरिंग। तो हम चेक करते हैं इंजेक्टर की वायर बिल्कुल ठीक है, दूसरी वायर भी ठीक है, ignition कोयल की जो वायरिंग है ये भी ठीक है और कोयल भी टाइट है। अब इसके स्पार्क प्लग बाहर निकालते हैं, ignition कोयल खोलते हैं और चेक करते हैं मिस फायरिंग क्यों हो रही है गाड़ी में। ये आप देख रहे हैं ignition कोयल के ऊपर नमी आई हुई है, पानी की नमी। बकाया कोयल चेक करते हैं इसकी, ये खुश्क है। ये कोयल भी खुश्क है। और नंबर 4 पे जो है नमी है पानी की, ये आप देख रहे हैं। तो अब इसके स्पार्क प्लग मारते हैं, हमारे जैसे हवा मारी है, थोड़ा सा पानी बाहर आया। गाड़ी वाले कह रहे हैं कि कल हुई है बारिश, तो बारिश में काफ़ी गाड़ी पानी में थोड़ा पानी में गई है, तो उसके बाद ये मसला आया है। ठीक है जी। तो जब ऐसा मसला आ जाए तो सबसे पहले पानी खुश्क करें सारा। तो अब हम इसके चारों चारों स्पार्क प्लग खोल लेते हैं और चेक करते हैं स्पार्क प्लग की पोजीशन क्या है। स्पार्क प्लग 1 बाहर आ गया, 2 भी बाहर आ गया, 3 बाहर आ गया और 4 भी। सिर्फ और सिर्फ जो नमी आई हुई है वो आई हुई है ignition कोयल पर,
मगर स्पार्क प्लग के ऊपर जंग लगा हुआ है, स्पार्क प्लग की हालत बुरी है। तो गाड़ी वाले कह रहे हैं इन्हीं को साफ़ करके लगा दें। तो इन्हीं को साफ़ करके लगाते हैं चारों को, उसके बाद चेक करते हैं। प्लग साफ़ करने के बाद अच्छी कंडीशन में आ गया माशाल्लाह। इनको फिट करते हैं। 1 2 3 4 इनको अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे। फिर कोयल के ऊपर से पानी शनी साफ़ करके जो सेम सही हुई थी तो लगा दी है। और पहली वाली कोयल जो है वो 4 नंबर पर लगा दी है, और 4 नंबर वाली कोयल है वो लगा दी है पहले नंबर पे, ताकि अगर कोयल के अंदर कोई मसला आए तो अगर दोबारा कोड आए तो कोड आएगा कोयल नंबर, अगर 1 ख़राब है तो 4 का आएगा, अगर 4 ख़राब है तो 1 का आएगा। इसलिए गाड़ी की स्टार्ट माशाल्लाह इस टाइम कोई एरर नहीं है। अभी मैंने गाड़ी को इंजन पे कर दिया है, गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है इंजन पे, कोई मिसफायरिंग नहीं हो रही। सिर्फ जो फॉल्ट था वो फॉल्ट था इसके इग्निशन कोयल के अंदर पानी चला गया था, जिसकी वजह से मिसफायरिंग हो रही थी और गाड़ी कर रही थी गड़ गड़ गड़, इस तरह की आवाज़ें कर रही थी गाड़ी। ये आप देख रहे हैं इंजन से स्टार्ट है माशाल्लाह, तो स्मूथ है। अब इसके जो ऊपर लगे होते हैं कोयल के बोल्ट, इसी कोयल के ये लगा लेंगे, उनको टाइट कर लेंगे और गाड़ी को करते हैं ड्राइव, फिर चेक करते हैं कि ये चलने में कैसी है। इस टाइम गाड़ी बिल्कुल स्मूथ है माशाल्लाह, कोई मिस फायरिंग नहीं कर रही गाड़ी। सिर्फ और सिर्फ फॉल्ट क्या था, फॉल्ट था इसके इंजन कोयल के ऊपर पानी आया हुआ था, जिसकी वजह से जो करंट था वो हो रहा था शॉर्ट और गाड़ी मिस फायरिंग कर रही थी और गाड़ी ने इंजन सैन का कोड दे दिया। ये सिर्फ और सिर्फ जो फॉल्ट का कोड आता है जापानीज़ गाड़ी में आता है, पाकिस्तानी गाड़ी में ये कोड कभी भी नहीं आएगा। आएगा तो जापानी गाड़ी में आ जाएगा फ़ौरन। हाँ, जब पाकिस्तानी गाड़ी में आएगा फॉल्ट तो वायर टूटी होगी या इंजन क्या ख़राब हो जाएगी तब इंजन साइन आएगा, अदरवाइज़ इंजन साइन नहीं आएगा। तो कर लेते हैं टाइट इनको अच्छी तरीके के साथ इंजन कोयल को। उसके बाद गाड़ी को करते हैं ड्राइव और चेक करते हैं कि गाड़ी चलने में कैसी है। ये जी माशाल्लाह गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं। अब इंजन साइन इसका नहीं आ रहा, इस सिर्फ और सिर्फ गाड़ी कल बारिश बहुत हुई है, पानी में ज़रा गई थी तो इग्निशन कोयल के अंदर पानी आ गया था, प्लग जो है वो उसके हो गए थे थोड़े गंदे, जिसकी वजह से इंजन साइन आ रहा था और कोई फॉल्ट नहीं था। अब गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं माशाल्लाह और कोई फॉल्ट नहीं है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कैम करें, दूसरी कवर करें। अल्लाह हाफ़िज़।